आपके मकान में पानी भर गया क्या बारिश का? बारिश का पानी? अरे क्या होता है सर, बारिश जब होती है तो पुराना मकान है उसमें भर जाता है, सूख लेता है। फिर रात को जो गद्दे वगैरह होते हैं गीले हो जाते हैं, उस पर क्या करें, अब सोना पड़ता है, टपका गिरता है रात को, सब लोग वहीं पे सोते हैं एक साथ। अच्छा, ये तो बड़ी परेशानी है। परेशानी क्या करें, मजबूरी है। बाहर से आए हैं, काम तो करना पड़ेगा ना सर, पेट पालने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा, 2 रोटी कमाने के लिए। हाँ वो तो है। और कोई चारा भी तो नहीं है, काम भी जरूरी है। तो आप बोलते नहीं हो जीएम सर से? हमारी कौन सुनेगा सर, सुन के एक कान से निकालेंगे दूसरे से निकाल लेंगे। छोटे मोटे स्टाफ है, बड़े लोग ही नहीं सुनते, तो हम तो फिर भी बहुत छोटे, कौन सुनेगा, कोई नहीं सुनेगा।